Hello everyone, welcome to Kenny's Educare, a group of Kenny Solutions. In the last lecture, we started with lesson number 18, Object Observing the Space Telescope. Now, why it is called telescope? We studied in the last lecture, and who was the first scientist who just brought the invention of this telescope? And we saw about Galileo, and we also discussed about Chandra telescope, right? Now, in the last lecture, we saw about the difference between the sky and the space, and I told you ki sky ek aisa part hota hai space ka which we can see with the naked eye, right? And space kya hota hai? Space is the area which is included beyond the one which can be seen by the naked eye. Okay, so sky ko chhodke we can't see the space with our naked eye. Okay, now what are the uses of telescope? The lesson name itself suggests the telescope is used for observing the space, right? Then in the last lecture we also covered ki what are the different types of radiation and what are the wavelength which they emit, right? And we saw ki there are various types of radiation such as radio waves, microwaves, IR rays, then visible radiation, UV rays, X-rays, gamma rays. So these are the various types of radiations which are used. And today you will come to know ki how the telescope actually works. Okay. So before that, I will like to tell you ki I will like to answer one question ki why are telescopes put in space? Okay, so these telescopes are put into the space because they want to avoid the problem of turbulence and other problems which occur due to the Earth atmosphere. Because Earth ka atmosphere changes, right, according to the season. And Earth ka atmosphere also changes because of the planets revolving around it. Isliye telescope ko hum space ke andar hi, we put the telescopes in space only, okay. Now, there were other type of telescope which was invented, which was called as Hubble telescope. You will be learning about that in this lesson. You will be learning about the Asia's largest telescope. Okay, so this Asia's largest telescope, it is situated in Aryabhat Research Institute of Experimental Sciences, which is in Nainital, India. Okay, so you'll be studying about this. Then you will be studying about ki what kind of study is done with the help of GMRT. Okay, and you will be knowing about the functions and properties of various instrument or type of objects which are used in telescope. Okay, so let's start. So today we will be starting with this optical telescope. Okay, now see, most optical telescopes, they are made with two or more lenses. Now if you see in this figure, there are two lenses. Can you tell me the name of those two lenses which are visible right here in the figure? See, one is the objective lens which is present, and second is the eyepiece which is present. Eyepiece is also a type of lens, right? So ye jo optical telescope hoga, it will be made up of two lenses. Okay, now to collect the maximum amount of light which is coming from a heavenly object, koi bhi heavy object se jitna मैक्सिमम अमाउंट ऑफ लाइट आ रहा है उसको कलेक्ट करने के लिए दिस ऑब्जेक्टिव लेंस, इसका जो ऑब्जेक्टिव लेंस का साइज है, इट शुड बी लार्ज. ओके, जितना लार्ज हो सकता है उतना लार्ज होगा, बिकॉज उतना ज़्यादा इट विल बी ईजी टू कलेक्ट ऑल द अमाउंट ऑफ लाइट विच इज़ कमिंग फ्रॉम द हेवनली ऑब्जेक्ट. ओके, इसलिए ये ऑब्जेक्टिव लेंस जो है वो लार्ज होना चाहिए. ठीक है, नाउ यूजिंग द लाइट विच इज़ कलेक्टेड फ्रॉम द ऑब्जेक्टिव, अ स्मॉलर लेंस कॉल्ड एज आई पीस. अब यहाँ से जो भी लाइट आएगा दैट विल बी कलेक्टेड एट द आई पीस, एंड दिस प्रोड्यूसेज अ लार्ज इमेज ऑफ द सोर्स. सी, यहाँ पे आपने सोर्स रखा है, सोर्स के सामने अपने ऑब्जेक्टिव लेंस को प्लेस किया, ऑब्जेक्टिव लेंस ने मैक्सिमम अमाउंट ऑफ लाइट को पास किया कहाँ पे, आई पीस में. अब ये आई पीस का काम क्या है? इट विल प्रोड्यूस लार्ज इमेज ऑफ द सोर्स विच इज़ प्लेस्ड हियर. ओके, सो आई होप यू आर क्लियर कि ऑब्जेक्टिव लेंस का काम क्या है. जितना भी सोर्स से लाइट आ रहा है, मैक्सिमम लाइट ऑब्जेक्टिव लेंस को लेना है, एंड इट हैज़ टू पास टू आई पीस. फिर आई पीस का काम क्या है? टू प्रोड्यूस अ लार्ज इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट. ओके, नाउ द लाइट रेज चेंजेस देयर डायरेक्शन एज दे एंटर अ लेंस फ्रॉम द एटमोसफियर, एंड अगेन वेन दे एंटर द एटमोसफियर आफ्टर पासिंग थ्रू द लेंस. तो ये जो आपको रेज दिख रहे हैं, दैट रेज विल चेंज देयर डायरेक्शन
टू दो बार ही अपने डायरेक्शन चेंज करने वाले हैं, एक तो जब वो ये लेंस के अंदर एंटर करते हैं फ्रॉम द एटमॉस्फियर, एंड दूसरी बार तब चेंज करेंगे जब ये एंटर करेंगे सराउंडिंग एटमॉस्फियर में लेंस से आईपीस से। तो फर्स्ट टाइम जब वो ऑब्जेक्टिव लेंस से लेंस के अंदर आ रहे हैं फ्रॉम द एटमॉस्फियर, तब उनका डायरेक्शन चेंज होगा। एंड सेकेंड टाइम जब वो एटमॉस्फियर में जाएंगे फ्रॉम द आईपीस, तो यहाँ पे उनका डायरेक्शन चेंज होगा। ओके, इसको ही हम क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्शन प्रोसेस। इसलिए ये जो टेलीस्कोप्स हैं, दिस ऑप्टिकल टेलीस्कोप, दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप, बिकॉज दे आर रिफ्रैक्टिंग द लाइट विच इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द सोर्स, राइट। एंड वी शैल स्टडी सच इमेज फॉर्मेशन बाई लेंसेज इन द नेक्स्ट स्टैंडर्ड। सो इन द नेक्स्ट स्टैंडर्ड, इन योर 10th स्टैंडर्ड, यू विल बी स्टडिंग अबाउट दिस टाइप ऑफ लेंसेज विच आर यूज्ड। ओके, नाउ जस्ट रिमेंबर, ये एक रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप है। वहाँ पर क्या प्रेजेंट होगा, एक तो सोर्स प्रेजेंट होगा, सोर्स ऑफ लाइट, कोई भी ऑब्जेक्ट, सपोज यू कैन रिलेट इट टू, सपोज यहाँ पर डायमंड है। अब डायमंड बहुत ज़्यादा लाइट अपना जितना भी दे सकता है, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ लाइट, इट विल पास टू द ऑब्जेक्टिव लेंस। नाउ दिस ऑब्जेक्टिव लेंस विल पास द लाइट टू द आई पीस, एंड दैट आई पीस विल हेल्प टू प्रोड्यूस अ लार्ज इमेज ऑफ द सोर्स। ओके, नाउ यू हैव, वेन एवर अ क्वेश्चन इज आस्क्ड ऑन ऑप्टिकल टेलीस्कोप, यू नीड टू ड्रॉ दिस डायग्राम। ओके, इट्स अ कंपल्सरी डायग्राम विच नीड टू बी ड्रॉन, बिकॉज यू विल लूज योर मार्क्स इफ यू डोंट ड्रॉ दिस डायग्राम। इफ यू आर राइटिंग द कंप्लीट आंसर, यू विल देन टू नॉट गेट द फुल मार्क्स बिकॉज यू हैव नॉट ड्रॉन दिस डायग्राम। सो ऑलवेज कीप इन माइंड, वेन एवर देर इज अ डायग्राम, देर इज अ सेपरेट मार्क्स विच इज गिवन फॉर दैट। सो ट्राई टू कवर द डायग्राम्स ऑल्सो। ओके, नाउ सी, इवन दो सच अ टेलीस्कोप इज यूजफुल फॉर स्पेस ऑब्जर्वेशंस, इट रिप्रेजेंट सर्टन डिफिकल्टीज। Now, there are some limitations to this refractive telescope. Limitation means there are some restrictions, and because of those difficulties, this telescopes can't be used somewhere or the other. Like हमने पढ़ा था कि various scientists जो होते हैं वो अपना hypothesis propose करते हैं, right? They give some statements. पर इन फ्यूचर जब दूसरा साइंटिस्ट आता है, they tell कि यहाँ पर ये difficulty है, अगर ये हुआ तो there will be this difficulties and because of that this experiment can't be conducted, तो उनका hypothesis वहाँ पर stop किया जाता है। तो same way यहाँ पर optical telescope के ऊपर भी कुछ difficulties है, और you can say कुछ limitations है। okay, so what are the limitations which are there on this optical telescope is, as we saw above, if we wish to obtain a bright image of a source by collecting the maximum possible light from it, the objective lens must be made as large as possible, right? हमने अभी देखा कि ऑब्जेक्टिव लेंस जो है उसका साइज़ ज़्यादा बड़ा होना चाहिए टू कलेक्ट द मैक्सिमम लाइट फ्रॉम द सोर्स, राइट। सो हाउएवर, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू मेक अ वेरी लार्ज लेंस, इट इज़ नॉट ईजी टू मेक अ लार्ज ऑब्जेक्टिव लेंस, एंड दैट इज़ वन लिमिटेशन विच इज़ देयर ऑन यूजिंग दिस ऑप्टिकल टेलीस्कोप। ओके, ऑल्सो लार्ज लेंसेज आर वेरी हैवी एंड टेंड टू गेट डिस्टॉर्टेड। ठीक है, वो लेंसेज जो है ऑब्जेक्टिव लेंस, हम बड़ा तो बनाएंगे टू गेट द इमेज, ओके, बट क्या यहाँ पे प्रॉब्लम है, द इमेज विल गेट डिस्टॉर्टेड ऑल्सो, ये बहुत ज़्यादा हैवी होगा, इट कैन ब्रेक ऑल्सो। ओके, सो दिस आर द फर्स्ट लिमिटेशंस विथ रिस्पेक्ट टू ऑप्टिकल टेलीस्कोप। सेकेंड वन इज, एज द ऑब्जेक्टिव एंड द आई पीस दे आर प्लेस्ड एट द अपोजिट एंड्स ऑफ द टेलीस्कोप, राइट। ऑब्जेक्टिव लेंस इज प्लेस्ड ऑन द लेफ्ट साइड एंड आई पीस ऑन द राइट साइड, सो दे आर प्लेस्ड ऑन द ऑब्जेक्टिव एंड्स, राइट। सो द लेंथ ऑफ द टेलीस्कोप ऑल्सो इंक्रीजेज विथ इंक्रीज इन द साइज ऑफ लेंसेज। तो अगर हमने ऑब्जेक्टिव लेंस का साइज़ बड़ा कर दिया, तो टेलीस्कोप का साइज़ भी बड़ा होते जाएगा। एंड हमने देखा है कि अभी तक जो भी टेक्नोलॉजी आ रही है, इट इज़ जस्ट रिड्यूसिंग द साइज़ ऑफ द इंस्ट्रूमेंट्स विच आर यूज्ड, बिकॉज इट इज़ मेकिंग देम पॉकेट फ्रेंडली, यू कैन कैरी देम एनीवेयर, दे आर मेकिंग सच टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स, राइट। सो यहाँ पे अगर हम इमेज को बड़ा दिखाने के लिए, क्लैरिटी दिखाने के लिए, इफ़ वी आर मेकिंग द ऑब्जेक्टिव लेंस टू बी लार्ज, तो यहाँ पे क्या होगा, वो उसका साइज़ उतना बड़ा होता जाएगा, एंड दिस विल बी वन ऑफ द लिमिटेशन, बिकॉज अगर कोई भी अपने घर में भी रखेगा तो इट विल बी एक्वायरिंग अ ह्यूज स्पेस,
राइट, उसको कैरी करने में ट्रांसपोर्टेशन में प्रॉब्लम होगा. सो दिस आर सम ऑफ द लिमिटेशंस टू दिस. देन थर्ड लिमिटेशन इज द इमेज विच इज़ फॉर्म बाय द लेंसेज हैव एरर्स ऑफ कलर. दिस इज कॉल्ड एज क्रोमैटिक एबरेशन. ठीक है, ये लेंसेज के वजह से कलर्स जो होते हैं ऑब्जेक्ट में उनमें भी डिफरेंसेस दिखने मिलता है. एंड दैट इज़ द थर्ड लिमिटेशन विच इज़ पुट फोर्थ ऑन दिस ऑप्टिकल टेलीस्कोप. ओके, सो वेन एवर यू राइट एन आंसर ऑन दिस यू नीड टू इंक्लूड दिस लिमिटेशंस ऑल्सो. ठीक है, नाउ टू ओवरकम दिस डिफिकल्टीज, अभी हमने डिफिकल्टीज तो पढ़ लिया बट देर इज़ अ सोल्यूशन टू एवरी प्रॉब्लम, राइट. तो इसके लिए प्रॉब्लम भी है. द टेलीस्कोप्स जो है दे आर मेड यूजिंग कॉन्केव मिरर. नाउ टू टाइप्स ऑफ मिरर होते हैं, वी आर अवेयर ऑफ दैट, राइट. कॉन्केव मिरर एंड कॉन्वेक्स मिरर. नाउ एज लाइट रेज गेट रिफ्लेक्टेड बाय द मिरर इन द टेलीस्कोप, इसलिए इनको हम बोलते हैं रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप, राइट. अभी हमने क्या बोला, रिफ्रेक्टिंग टेलीस्कोप क्यों बोला, बिकॉज दिस ऑब्जेक्टिव लेंस से लाइट कहाँ पर जा रहा है, रिफ्रेक्ट हो रहा है आई पीस में, एंड आई पीस से ऑब्जेक्ट बन रहा है, राइट. सो दैट इज़ वाइट इज कॉल्ड एज रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप. एंड यहाँ पर हम लोग कॉन्केव मिरर यूज़ कर रहे हैं एंड बिकॉज ऑफ दैट वॉट इज़ हैपनिंग, लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है मिरर से, इसलिए हम इसको बोलेंगे रिफ्लेक्टिंग. दिस इज रिफ्रेक्टिंग एंड दिस इज रिफ्लेक्टिंग. ओके, तो ऐसे टेलीस्कोप जहाँ पर हम कॉन्केव मिरर यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप. ओके, नाउ सी, इन ऑर्डर टू गेट अ ब्राइट इमेज ऑफ द सोर्स लार्ज मिरर्स आर नेसेसरी. अब जितना ज़्यादा मैक्सिमम लाइट हमें मिल रहा है सोर्स से उतना कलेक्ट करने के लिए मिरर का साइज भी तो लार्ज होना चाहिए ना. सो दैट इज़ द रीज़न कि जितना ज़्यादा ब्राइट इमेज आएगा उतना ज़्यादा लार्ज मिरर नेसेसरी होगा वहाँ पे, सो दैट दे कैन कलेक्ट अ लार्ज अमाउंट ऑफ लाइट फ्रॉम द सोर्स. ओके, बट इट इज़ ईजियर टू मेक लार्ज मिरर एज़ कम्पेयर टू मेकिंग लार्ज लेंसेज. ठीक है, बिकॉज मेकिंग अ लार्ज ऑब्जेक्टिव लेंस इज डिफ़िकल्ट वेन कम्पेयर्ड टू मेकिंग अ लार्ज मिरर. तो लार्ज मिरर कैन बी मेड ईजिली, बट वेन इट कम्स टू मेकिंग एन ऑब्जेक्टिव लेंस इट बिकम्स डिफ़िकल्ट. ओके, ऑल्सो बिग मिरर्स कैन बी मेड बाई कम्बाइनिंग सिवरल स्मॉल पीसेज. यू कैन मेक अ बिग मिरर बाई कम्बाइनिंग सिवरल स्मॉल पीसेज ऑफ मिरर. And the weight of the large mirror too is less than that of the lens of the same size. See, there is a huge difference between a lens and a mirror. ठीक है, mirror में सिर्फ आपको object दिखेगा but the lens will have to reflect or refract that light, right? तो यहाँ पर objective lens का काम अलग है and mirror का काम अलग है. And that is the reason यहाँ पर difficulty आ रही है in making an objective lens and making a large mirror. ठीक है, मिरर को आप स्मॉल स्मॉल पीसेस लेके भी एक लार्ज मिरर का फॉर्मेशन कर सकते हो, बट दिस कांट बी डन वाइल मेकिंग एन ऑब्जेक्टिव लेंस. ओके, देन द इमेज फॉर्म्ड बाय द मिरर डू नॉट हैव एरर्स ऑफ कलर लाइक वी सॉ इन द डिफ़िकल्टीज ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस. द लास्ट पॉइंट वी सॉ कि इमेज जो फॉर्म होगा लेंसेज से विल हैव एरर्स ऑफ कलर, इसको हम बोलते हैं क्रोमैटिक एबरेशंस, राइट. तो यहाँ पे मिरर से जो इमेजेस फॉर्म होंगे उनमें ये एरर नहीं होगा कलर वाला. ओके, एंड ओनली बाय यूजिंग दिस लार्ज टेलीस्कोप्स वी कैन सी फार अवे स्टार्स इन गैलेक्सीज विच वी कुड नेवर हैव सीन यूजिंग आर नेक्ड आई. एंड व्हेन यू यूज दिस लार्ज टेलीस्कोप यू कैन सी द स्पेस, राइट. यू कैन सी द स्टार्स, गैलेक्सीज, ऑल द प्लैनेट्स विच आर प्रेजेंट. नाउ द रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप आर मेनली ऑफ टू टाइप्स. ठीक है, रिमेंबर दिस, रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप में हम कॉन्केव मिरर यूज़ कर रहे हैं. Okay, and this reflecting telescope is of two type. One is Newtonian and second is Cassegrain. Okay, as shown in the figure 18.2, light rays coming from the space, that light rays will be reflected by the concave mirror. If you see, this is the concave mirror. Okay, ये है light source. It means यहाँ पे space है. Light source is the space. Space से सारा light आएगा and it will get reflected. रिफ्लेक्ट होना मतलब क्या, सी यहाँ से लाइट आई, यहाँ से आपने कुछ रखा हुआ है, सपोज दिस इज़ द मिरर, वो यहाँ पे टकराएगी लाइट एंड देन इट विल गेट रिफ्लेक्टेड ऑन द प्लेन मिरर. दिस इज़ हाउ द प्लेन इज़, सपोज यहाँ पे आपका आई पीस है, यहाँ पे लाइट सोर्स है आपका. लाइट सोर्स क्या है, लाइट रेज कमिंग फ्रॉम द स्पेस.
तो लाइट सोर्स है यहाँ पे, अपने यहाँ पे बीच में प्लेन मिरर रखा एंड एक कॉन्केव मिरर है। तो लाइट सोर्स जो है स्पेस से आएगी जो लाइट, वो यहाँ पे जाएगी कॉन्केव मिरर पे टकराएगी एंड देन कॉन्केव मिरर से इट विल कम टू द प्लेन मिरर वेर यू कैन सी द स्पेस। ओके, देन प्लेन मिरर से, दिस इज़ हाउ दिस न्यूटोनियन टेलीस्कोप वर्क्स। यहाँ पे ये क्या यूज़ कर रहे हैं, कॉन्केव मिरर, बिकॉज यहाँ पे रिफ्लेक्टिंग प्रोसेस हो रहा है एंड दैट इज़ वाई दिस न्यूटोनियन टेलीस्कोप इज कॉल्ड एज रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप। ओके, नाउ बिफोर दिस रिफ्लेक्टेड रेज कन्वर्ज एट द पॉइंट एट द फोकस दे आर डिफ्लेक्टेड अगेन बाय अ स्मॉलर प्लेन मिरर। यहाँ पे क्या दिया है, रिफ्लेक्टेड रेज कन्वर्ज एट द फोकस। सी दे, यहाँ से लाइट आई, दे विल कन्वर्ज एट द फोकस। अब यहाँ पे आने के बाद दे आर डिफ्लेक्टेड अगेन, तो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुआ एंड देन इट विल गेट डिफ्लेक्टेड अगेन ऑन द प्लेन मिरर। ओके, एंड इसके वजह से क्या होगा, दे गेट फोकस्ड एट अ पॉइंट लाइंग ऑन द परपेंडिकुलर टू द एक्सिस ऑफ द टेलीस्कोप सिलेंडर। ओके, ये क्या हुआ, परपेंडिकुलर फॉर्म हो रहा है, राइट? इफ यू कैन सी, परपेंडिकुलर फॉर्म हो रहा है। पहले ये स्पेस से लाइट आई, कॉन्केव पे गई, कॉन्केव पे गई, राइट? देन ये बाद में डाइवर्ज हो जाएगी, सो इट विल गेट फोकस्ड टू अ पॉइंट लाइनिंग ऑन अ परपेंडिकुलर टू द एक्सिस ऑफ टेलीस्कोप सिलेंडर। ओके, नाउ दे पास थ्रू द आई पीस एंड वी गेट अ मैग्नीफाइड इमेज ऑफ द सोर्स। ठीक है, अब ये कहाँ पे पास हो रहा है, इफ़ यू कैन सी द इमेज क्लियरली, लाइट सोर्स आया फ्रॉम द स्पेस, कॉन्केव मिरर पे टकराया, देन प्लेन मिरर पे आया, प्लेन मिरर से इफ़ यू कैन सी द रेज, प्लेन मिरर से वो कहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा, फिर आपको आई पीस में, एंड यू कैन सी द इमेज ऑफ द स्पेस। ओके, द सेम थिंग विल हैपन हियर, प्लेन मिरर फिर से कॉन्केव मिरर पे रिफ्लेक्ट होगा एंड ऐसे द प्रोसेस विल गो ऑन। लाइट सोर्स आया, कॉन्केव पे टकराया, प्लेन मिरर पे फिर वो आया, प्लेन मिरर से फिर वो आपको आई पीस में दिख जाएगा। सी इफ यू कैन सी, एरो आर मार्क लाइक दैट ओनली, राइट? फिर ये लाइट सोर्स आया, कॉन्केव मिरर पे टकराया, प्लेन मिरर पे आया, फिर से आई पीस पे टकराया। आई विल एक्सप्लेन वन मोर टाइम दिस साइड। लाइट सोर्स आया फ्रॉम द स्पेस, कॉन्केव पे टकराया, कॉन्केव पे टकराने के बाद डिफ्लेक्ट हुआ प्लेन मिरर पे, फिर वो प्लेन मिरर से आपको आई पीस में दिख जाएगा एंड यू कैन सी द इमेज ऑफ द स्पेस। दिस इज़ हाउ न्यूटोनियन टेलीस्कोप वर्क्स। आई होप यू आर क्लियर विद द मैकेनिज्म। ठीक है, नाउ दिस इज कैसेग्रेन टेलीस्कोप। सो द कंस्ट्रक्शन ऑफ द कैसेग्रेन टाइप ऑफ टेलीस्कोप इज शोन इन द फिगर 18.3. कैसेग्रेन टेलीस्कोप ऑल्सो यूजेज अ कॉन्केव मिरर। नाउ बिकॉज दे बोथ आर टाइप ऑफ रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप, इसलिए दोनों कौन सा मिरर यूज़ करेंगे, दे विल बी यूजिंग अ कॉमन टाइप ऑफ मिरर विच इज़ कॉन्केव मिरर। ओके, नाउ हाउएवर योर द लाइट रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन फ्रॉम द कॉन्केव मिरर आर रिफ्लेक्टेड बैक टूवर्ड्स इट बाय अ स्मॉल कॉन्वेक्स मिरर। यहाँ पे आपने देखा होगा, यहाँ पे डिफ्लेक्ट हुआ है प्लेन मिरर पे एंड प्लेन मिरर से फिर आपको दिख जाता है, राइट? पर यहाँ पे प्लेन मिरर नहीं होगा, यहाँ पे एक स्मॉल कॉन्वेक्स मिरर होगा इन द कैसेग्रेन टाइप ऑफ टेलीस्कोप। ओके, नाउ दैट रेज विल पास थ्रू अ होल एट द सेंटर ऑफ द कॉन्केव मिरर एंड देन थ्रू द आई पीस सिचुएटेड एट द बैक ऑफ द मिरर। नाउ सी, ये आपका समझो स्पेस से लाइट सोर्स आ रहा है। ओके, आपने यहाँ पे प्लेन मिरर नहीं है, यहाँ पे कॉन्वेक्स मिरर है। तो लाइट सोर्स आया, कॉन्केव मिरर पे टकराया, फिर कॉन्वेक्स मिरर पे आएगा एंड देन इट विल बी विजिबल टू यू एट द आई पीस। ठीक है, फिर से यहाँ पे क्या हुआ, लाइट सोर्स आया, कॉन्केव मिरर पे टकराया, फिर ये कॉन्वेक्स मिरर पे जाएगा, कॉन्वेक्स मिरर से फिर यू कैन सी एट द आई पीस। इट इज़ वेरी मच सिंपल, इफ़ यू जस्ट go with the diagram you can actually just realize how the mechanism goes on for both the type of telescope। okay, ये आप दिख रहे हो, यहाँ पे आपको concave mirror के बीच में hole है, तो वो hole से pass होगा, okay, image। तो यहाँ पे वही लिखा है, they pass through a hole at the center of the concave mirror and then
थ्रू द आई पीस विच इज सिचुएटेड एट द बैक ऑफ द मिरर. कॉन्केव मिरर के पीछे आई पीस होगा एंड कॉन्केव मिरर के बीच में एक होल होगा जहाँ से कॉन्वेक्स मिरर से डिफ्लेक्ट होगा लाइट वहाँ पे. यहाँ पे अगर आप देखोगे कॉन्वेक्स मिरर पे एक भी होल नहीं था इन द न्यूटोनियन टेलीस्कोप. एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आई पीस जो है वो ऊपर है ना कि कॉन्केव मिरर के पीछे. बट यहाँ पे कॉन्केव मिरर के पीछे आई पीस है बिकॉज कॉन्केव मिरर में एक होल है जिसके थ्रू लाइट पास करेगा एंड देन इट विल बी विजिबल टू द आई पीस. ओके एंड द आई पीस गिव्स अस अ मैग्निफाइड इमेज ऑफ द सोर्स. सो आई होप यू आर क्लियर विद बोथ द टाइप्स ऑफ टेलीस्कोप. वन इज न्यूटोनियन टेलीस्कोप एंड सेकेंड इज कैसीग्रेन टाइप ऑफ टेलीस्कोप. ओके नाउ सी In India, we have several telescopes with concave mirror of 2 meter diameter that have been in use for many years. इंडिया में हमारे पास ऐसे telescopes है जिनका concave mirror 2 meter के diameter जितना है and we are been using it since many years and they are helping us in various technologies and various fields. Okay, now the biggest optical telescope in India having a mirror of 3.6 meter diameter. It is situated in Aryabhatta Research Institute of Experimental Science, Nainital. Okay, Nainital is in India. And this is the largest optical telescope in Asia. With diameter of 3.6 meter diameter. Varna sabka kitna hota hai? 2 meter diameter. This is the telescope with 3.6 meter ka diameter. Okay, now... इसको ऑब्जेक्टिव लेंस बड़ा है. इट मींस राइट ऑप्टिकल टेलीस्कोप में हमने क्या देखा था, अगर इमेज हमें अच्छा चाहिए बड़ा चाहिए तो वी नीड टू इंक्रीज द साइज ऑफ द ऑप्टिकल टेलीस्कोप राइट. सो दिस इज हाउ द दिस टेलीस्कोप इज बीइंग मेड एट इज सिचुएटेड इन आर्यभट्टा रिसर्च इंस्टीट्यूट. ओके रिमेंबर जो सबसे बड़ा टेलीस्कोप है उसका डायमीटर इज 3.6 मीटर. ओके नाउ नेक्स्ट इज रेडियो टेलीस्कोप. You might have seen this in many movies and ये आपने देखा होगा कि जहाँ पे शूटिंग होती है मोस्टली वहाँ पे भी आप देखते होंगे ये. सी मैनी हेवनली ऑब्जेक्ट्स एमिट रेडियो वेव्स इन एडिशन टू विजिबल रेडिएशंस. ठीक है जो हैवी ऑब्जेक्ट्स होते हैं दे एमिट रेडियो वेव्स अलॉन्ग विथ विजिबल रेडिएशन. देयर रेडिएशंस आर विजिबल टू यू and we cannot see this radiation with our eyes. Hence, a special type of telescope is used to receive this rays. Okay? Now, यहाँ से जो rays आ रहे हैं radio wave, radio telescope से जो rays आ रहे हैं they are not visible to you. And that is why a special type of telescope is used here which is called as radio telescope. Okay? Now it is called as radio telescope. It is made from one or more dishes of a particular parabolic shape. If you can see the image of this radio telescope, ये किससे बना हुआ है? बहुत सारे dishes हैं यहाँ पे. And ये कौन से shape का है? They are of parabolic shape. Okay. As in optical telescope, the incident of radio waves are reflected by these dishes and converge at the focus. यहाँ पे क्या होता है? जैसा हमने optical telescope में देखा था कि जो इंसिडेंट वेव होता है इंसिडेंट रेडियो वेव दे विल जस्ट रिफ्लेक्ट दे विल गेट रिफ्लेक्टेड बाई दिस डिशेज एंड दे विल कन्वर्ज एट दी फोकस. सपोज यहाँ पे से अभी लाइट सोर्स आ रही है यहाँ पे ये जो आपको डिश दिख रहा है वहाँ पे डिफ्लेक्ट होगी एंड देन ये कहाँ पे जाएगी दे विल कन्वर्ज एट दी फोकस ईयर समवेयर ईयर और ईयर. ओके अ रेडियो रिसीवर इज प्लेस्ड एट दी फोकल पॉइंट. इफ यू सी दिस इट इज़ द रेडियो रिसीवर. Okay, and this information gathered by this receiver is passed on to a computer which analyzes it and construct an image of the source. Okay, तो ये आप यहाँ पे आई पीस नहीं लगा हुआ है यहाँ पे एक कंप्यूटर अटैच्ड होगा इससे रिसीवर से एंड दैट कंप्यूटर विल एनालाइज इट एंड विल गिव यू अ क्लियर पिक्चर ऑफ द इमेज ऑफ द पर्टिकुलर सोर्स. ओके रिमेंबर कि रेडियो टेलीस्कोप जो है वो डिशेस से बना हुआ है वन और मोर डिशेस विच विल हैव अ पैराबोलिक शेप. ओके नाउ सी दिस इज हाउ द रेडियो टेलीस्कोप्स आर प्लेस्ड. अ लार्ज रेडियो टेलीस्कोप कॉल्ड एज जाइंट मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप GMRT. रिमेंबर इट कैन बी आस्क्ड फॉर 1 marks. राइट द फुल फॉर्म ऑफ GMRT. तो यू नीड टू नो इट इज जाइंट मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप एंड इट हैज़ बीन इरेक्टेड एज नारायणगंज नियर पुणे. दिस इज़ द
large radio telescope which you can find in Pune. Okay, it uses radio waves having wavelength of about a meter. ठीक है, इनका जो waves होगा it will be about just a meter coming from planet and stars to study those heavenly body. तो ये wavelength आ रहा कहाँ से है? They will be coming from the planets and stars. And when this waves will come, they will hit the dish. डिश से क्या होगा? वो रिफ्लेक्टर के पास जाएगा एंड रिफ्लेक्टर इट इज़ अटैच टू अ कंप्यूटर. तो द कंप्यूटर विल गिव यू एग्जैक्ट डायग्राम और एग्जैक्ट इमेज ऑफ द सोर्स, राइट? तो जो भी वेवलेंथ आ रहा है इट विल बी कलेक्टेड बाय द रिसीवर एंड देन यू कैन सी द क्लियर इमेज ऑफ द सोर्स. ठीक है, दिस टेलीस्कोप इज एक्चुअली अ कलेक्शन ऑफ 30 डिशेज. ये टेलीस्कोप कितने डिशेज से बना हुआ है? 30 डिशेज एंड ईच हैविंग अ डायामीटर ऑफ 45 मीटर का डायामीटर. ओके, एंड इट इज कॉल्ड एज जायंट टेलीस्कोप एज द अरेंजमेंट ऑफ द 30 डिशेज ओवर एन एरिया विच मेजर्स अप टू 25 सेंटीमीटर अक्रॉस इज मेड इन सच अ वे दैट इट वर्क्स एज अ सिंगल डिश हैविंग अ डायामीटर ऑफ 25 किलोमीटर. तो यहाँ पे डिशेस को ऐसे अरेंज किया जाता है कि दैट दे बिकम अ सिंगल डिश एंड यहाँ पे बोला गया है कि एरिया अप टू 25 किलोमीटर. तो डिशेस को एक सिंगल डिश जैसे अरेंज करेंगे सच दैट दे विल ऑक्यूपाई 25 किलोमीटर का डायामीटर. ओके, सो इफ यू सी ये बहुत ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है बिकॉज ऑफ इट्स डायामीटर ओनली. ओके, नाउ दिस मीन्स दैट GMRT स्टैंड्स फॉर जाइंट मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप. ओके, सो दिस जाइंट मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप इट विल गिव यू द सेम डेटा दैट वी वुड हैव गॉट फ्रॉम अ टेलीस्कोप हैविंग अ सिंगल डिश ऑफ 25 किलोमीटर डायामीटर. तो व्हेन यू गो विद दिस जाइंट मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप इट इज़ मेड अप ऑफ ओनली अ सिंगल डिश विथ अ डायामीटर ऑफ 25 किलोमीटर. ओके, तो ये आपको सेम इमेज देगा जो आपको ये वाले इससे मिलेगा जिसमें 30 डिशेज अरेंज होंगी. ओके, एंड GMRT हैज़ बीन मेड बाय इंडियन साइंटिस्ट एंड इंजीनियर्स एट मिनिमम कॉस्ट. तो ऐसा भी नहीं है कि इसको बनाने के लिए बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग लगी है या इन्वेस्टमेंट लगा है. ओके, दिस जाइंट मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप इज मेड विथ मिनिमम कॉस्ट एंड एन इंडियन साइंटिस्ट हैव ओनली मेड दिस रेडियो टेलीस्कोप. ओके, नाउ सी दिस इज़ द स्ट्रक्चर ऑफ द रेडियो टेलीस्कोप. यहाँ पे सारे रेडियो वेव्स आए एंड आई टोल्ड यू रिसीवर सारे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेगा. वेव्स पहले डिश के ऊपर आएंगे, डिश से फिर वो डिफ्लेक्ट करेंगे टू द रिसीवर. अब द रिसीवर इट विल बी कनेक्टेड टू द कंप्यूटर थ्रू दिस एम्पलीफायर, राइट? तो कंप्यूटर में जो भी वेव मिले हैं रिसीवर को वो कौन से प्लैनेट से आया है, कौन से प्लैनेट का वेव है, दैट ऑल पिक्चर विल बी क्लियर इन दिस कंप्यूटर इटसेल्फ. यू विल गेट द सोर्स ऑफ द रेडियो वेव. ठीक है, नाउ इट इज़ अ वर्ल्ड स्टैंडर्ड रिसर्च फैसिलिटी. साइंटिस्ट स्टडी द सोलार सिस्टम, सोलार विंड, पल्सर, सुपरनोवा, इंटरस्टेलर, हाइड्रोजन क्लाउड विद द हेल्प ऑफ दिस जाइंट मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप. सो इट इज़ यूज इन वेरियस सच फील्ड. अ क्वेश्चन कैन ऑल्सो बी आस्क्ड कि राइट द फुल फॉर्म ऑफ GMRT एंड राइट द टू यूजर्स ऑफ GMRT. तो यू नीड टू नो इट इज़ यूज बाई द साइंटिस्ट फॉर स्टडिंग द सोलार सिस्टम, सोलार विंड, पल्सर, सुपरनोवा, इंटरस्टेलर, हाइड्रोजन क्लाउड्स एक्सेट्रा. ओके, नाउ सी साइंटिस्ट फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड come to India to make use of this facility because it is made by an Indian scientist. तो अगर किसी को use करना होता है, अब suppose some scientists have to do a project or they need to study on this waves, radio waves, तो they will not construct this because it will have a much investment of them because for just using it for one time they will have to invest such a huge amount, right? So what they do, scientists from all over the world, they come here, they do the research and they go. Okay, so this is one of the great invention of India. Okay, now see, a telescope in space, visible light and the radio waves which are emitted by heavenly body in space can pass through the earth's atmosphere and reach the earth's surface. ठीक है, तो जो विजिबल लाइट है और रेडियो वेव्स है जो भी एमिट हो रहा है लाइट फ्रॉम द हेवनली बॉडीज, ठीक है, वो कहाँ पे आएगा? इट विल
be passed through the earth atmosphere. Earth atmosphere में आने के बाद they will reach to the earth surface, right? So optical and radio telescopes can be erected on the surface of the earth. तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हमें पता है पहले वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में आएगा, एटमॉस्फेयर के बाद इट विल कम टू द अर्थ सरफेस. तो हम क्या कर सकते हैं, वी कैन इरेक्ट दिस ऑप्टिकल एंड रेडियो टेलीस्कोप ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ इट्सेल्फ. हाउएवर दिस अर्थ बेस्ड टेलीस्कोप्स प्रेजेंट सम प्रॉब्लम्स इन मेकिंग गुड क्वालिटी ऑब्जर्वेशंस. पर अगर जब हम अर्थ सर्फेस पर ये टेलीस्कोप्स को रखेंगे एंड वेन वी विल प्रैक्टिकली ऑब्जर्व द स्पेस, तो उस टाइम पर ऑब्जर्वेशन के लिए प्रॉब्लम होता है बिकॉज दे डोंट गिव गुड क्वालिटी ऑफ ऑब्जर्वेशन. ओके, सो द विजिबल लाइट कमिंग फ्रॉम द हेवनली बॉडी दे हैज़ टू पास थ्रू द अर्थ एटमोसफियर टू रीच द अर्थ सर्फेस, राइट. अभी हमने क्या देखा, जो भी लाइट या वेव्स एमिट हो रहे हैं बॉडीज से, फर्स्ट दे विल गो टू द अर्थ एटमोसफियर, अर्थ एटमोसफियर से फिर अर्थ सर्फेस पे आता है. बट वेन यू ऑब्जर्व ऑन द अर्थ सर्फेस ऑल दिस विजिबल रेज, यू डोंट गेट अ गुड क्वालिटी ऑब्जर्वेशन, राइट. During this journey, some of the light is absorbed by the atmosphere and the intensity of the light reaching the earth surface will also decrease. One more disadvantage of using this light on the earth surface, using this telescope on the earth surface is, पहला तो हमें पता चला कि good quality observation नहीं मिलने वाला. दूसरा, अब suppose intensity of light जो है वो 1000 की थी, but जब वो earth atmosphere में आया तो वहाँ पर आधी intensity use हो गई. Suppose 200 यूज़ हो गए तो इट बिकेम 800, तो अब सिर्फ 800 इंटेंसिटी ही आएगी ग्राउंड लेवल पे, तो वहाँ पे 200 यूज्ड अप हो रही है. सो दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द डिसएडवांटेज कि हमें एग्जैक्ट इंटेंसिटी पता नहीं चलेगी लाइट की. अ सेकेंड प्रॉब्लम इज कॉज्ड बाय द चेंज इन द एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड टेम्परेचर. अब अर्थ का एटमॉस्फेयर एंड अर्थ सरफेस पे जो एटमॉस्फेयर है दैट माइट बी ऑल्सो डिफरेंस, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड टेम्परेचर इट चेंजेस, राइट. तो ये चेंज कैन कॉज टर्ब्यूलेंस इन द एटमॉस्फेयर, ठीक है, विच इन टर्न कैन कॉज ऑफ द लाइट रे टू चेंज देयर पाथ स्लाइटली एंड देयर बाय शेक द पोजिशन ऑफ द इमेज. अब बिकॉज एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड टेम्परेचर चेंज होंगे, इसके वजह से क्या होगा, जो लाइट रेज का पोजीशन होता है दैट विल ऑल्सो चेंज स्लाइटली, एंड बिकॉज ऑफ दैट जो इमेज का पोजीशन आपको मिलेगा अर्थ सरफेस के ऊपर, आई टोल्ड यू गुड क्वालिटी ऑब्जर्वेशन नहीं होता. सो व्हाट इज़ द रीज़न बिहाइंड दैट, बिकॉज एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड टेम्परेचर चेंज हो रहा है, एंड बिकॉज ऑफ विच लाइट रेज का पाथ भी चेंज हो रहा है, एंड दैट इज़ द रीज़न कि पोजिशन ऑफ इमेज जो है वो भी ख़राब हो जाएगी एंड यू विल नॉट गेट अ गुड क्वालिटी ऑब्जर्वेशन. ओके, नाउ ऑल्सो बिकॉज ऑफ सनलाइट वी कैन नॉट यूज़ ऑप्टिकल टेलीस्कोप्स ड्यूरिंग द डे. अब दिन के टाइम पे वी कैन नॉट यूज़ दिस ऑप्टिकल टेलीस्कोप, एंड यू माइट हैव सीन जो भी टेलीस्कोप यूज़ करता है दे यूज़ इट ओनली एट द नाइट टाइम, बिकॉज उस टाइम स्काई जो है वो डार्क होता है, राइट. सो ड्यूरिंग द नाइट टू सिटी लाइट्स एंड क्लाउडी वेदर्स कैन कॉज डिफिकल्टीज इन ऑब्जर्विंग द हेवनली बॉडीज. तो अगर सनलाइट है या बहुत ज़्यादा सिटी में लाइट है, क्लाउडी वेदर है, बारिश, ठीक है, उस टाइम पे भी देर विल बी डिफ़िकल्टीज व्हेन यू ऑब्जर्व द हेवनली बॉडीज थ्रू दिस टेलीस्कोप्स. एंड टू रिड्यूस दिस प्रॉब्लम ऑप्टिकल टेलीस्कोप्स दे आर सिचुएटेड ऑन द टॉप ऑफ द माउंटेंस एट एन इनहैबिटेड प्लेसेस. इसलिए ये ऑप्टिकल टेलीस्कोप को कहाँ पे प्लेस किया जाता है, माउंटेंस के ऊपर, ऐसे प्लेस के ऊपर जहाँ पे कोई रहता ना हो. इन अनइनहैबिटेड मीन्स कोई भी वहाँ पे कोई भी हैबिटेट नहीं होता, वहाँ पे ऑप्टिकल टेलीस्कोप्स को प्लेस किया जाता है, एंड इट इज़ मोस्टली द टॉप ऑफ द माउंटेन. ओके, हाउएवर इफ़ यू वॉन्ट टू गेट रीड ऑफ ऑल द अबव प्रॉब्लम्स कम्प्लीटली वी शुड यूज़ द टेलीस्कोप अबव द अर्थ सर्फेस इन स्पेस इट्सेल्फ. तो हम यहाँ पे ना कि अर्थ सर्फेस पे यूज़ नहीं करके वी कैन यूज़ इट इन द अर्थ एटमोसफियर ऑल्सो, राइट. बिकॉज हमने यहाँ पे क्या देखा, पहले जो भी विजिबल लाइट और रेडियो वेव्स होंगे वो कहाँ पे जाएंगे, दे विल गो टू द अर्थ एटमॉस्फियर. तो यहाँ पे आपको इंटेंसिटी का प्रॉब्लम नहीं होगा, एटमॉस्फेरिक चेंजेस का प्रॉब्लम नहीं होगा, तो यू विल कम्प्लीटली इरेडिकेट ऑल दिस प्रॉब्लम्स. तो यू कैन यूज़ द टेलीस्कोप इन द अर्थ एटमॉस्फियर ऑल्सो, ओके, इंस्टेड ऑफ यूजिंग ऑन द अर्थ सर्फेस. सो यू विल जस्ट कम्प्लीटली इरेडिकेट ऑल द प्रॉब्लम्स इफ़ यू यूज दिस ऑप्टिकल टेलीस्कोप ऑन द अर्थ्स एटमॉस्फियर. ओके,
or if you use this on the top of the mountain in an uninhabited areas. Okay. Now, these problems do not exist in space, and thus the image obtained by the space telescope will be bright and very clear and will remain at one place, because we saw यहाँ पे हम यूज़ क्यों नहीं कर पा रहे थे, गुड क्वालिटी ऑब्जर्वेशन क्यों नहीं आ रहा था, बिकॉज लाइट रेज चेंज हो रहे थे, लाइट रेज का पाथ चेंज हो रहा था, एंड बिकॉज ऑफ दैट पोजीशन ऑफ इमेज चेंज हो रही थी. तो व्हेन यू यूज दिस इन द अर्थ एटमॉस्फियर, वहाँ पे आपको पिक्चर क्लैरिटी भी अच्छी मिलेगी, यू कैन सी दैट वेरी क्लियरली, पिक्चर ब्राइट होगा एंड द इमेज विल ऑल्सो बी एट वन प्लेस. ओके, साइंटिस्ट हैव टर्न दिस आइडिया इंटू रियलिटी. Okay, now this is not a hypothesis which scientists have given. They have actually done it practically. Okay, see, these are the telescopes which are present on the Earth's surface. Okay. Now, in 1990, the National Aeronautics and Space Administration launched into a space an optical telescope called the Hubble Telescope. ठीक है, तो हु वॉज द वन टू लॉन्च दिस हबल टेलीस्कोप, इट वॉज नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन. दे लॉन्च्ड अनदर टाइप ऑफ ऑप्टिकल टेलीस्कोप विच इज़ कॉल्ड एज हबल टेलीस्कोप. अब इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, इट हैज़ अ मिरर ऑफ डायमीटर 94 inches. ठीक है, इसका डायमीटर कितना है हबल टेलीस्कोप का, इट इज़ 94 inches एंड इज ऑर्बिटिंग द अर्थ एट अ हाइट ऑफ 589 kilometers फ्रॉम इट. ठीक है, अर्थ से कितने डिस्टेंस पे है ये, हाइट के 589 kilometers. एंड दिस टेलीस्कोप इज स्टिल वर्किंग एंड हैज हेल्प टू मेक इम्पॉर्टेंट डिस्कवरीज. ओके, दिस हबल टेलीस्कोप इज एन इम्पॉर्टेंट डिस्कवरी. नाउ सी, इन 1999 द नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन दे लॉन्च्ड एन एक्सरे टेलीस्कोप नेम चंद्र. नाउ अबाउट दिस चंद्र टेलीस्कोप वी हैव डिस्कस्ड इन द फर्स्ट लेक्चर इटसेल्फ, राइट. सो 1999 में चंद्र टेलीस्कोप वॉज लॉन्च्ड बाय द नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, एंड दिस वॉज लॉन्च्ड बिकॉज दे हैव टू स्टडी ऑन एक्स रेज विच आर कमिंग फ्रॉम दिस हेवनली बॉडी ऑब्जेक्ट्स विच आर प्रेजेंट इन द स्पेस. ओके, नाउ सी, स्पेशल मिरर्स विच कैन रिफ्लेक्ट एक्स रेज वर यूज्ड इन दिस टेलीस्कोप. ठीक है, यहाँ पे प्लेन मिरर नहीं यूज़ किया गया था, कॉन्वेक्स भी नहीं किया था, स्पेशल टाइप्स ऑफ मिरर्स वर यूज्ड जो एक्स रेज को रिफ्लेक्ट कर सके, ऐसे मिरर्स को यूज़ किया गया था इस टेलीस्कोप के अंदर. एंड चंद्र हैज़ गिवन अस वेरी यूजफुल इंफॉर्मेशन अबाउट स्टार्स एंड गैलेक्सीज. सो वन इज़ हबल टेलीस्कोप एंड सेकेंड इज चंद्र टेलीस्कोप. These are important inventions of the scientist. Okay, with respect to telescopes. Now, this telescope is named after the famous scientist Subramaniam Chandrasekhar. Okay, so remember this Chandra telescope is named after Subramaniam Chandrasekhar. Okay, and this is the telescope. This is the Hubble telescope and this is the Chandra telescope. Okay, now see, ISRO. I hope so you are very much aware of the term ISRO. ठीक है, now many people they study, after studying 12 they give their NEET exam with the aim of working in ISRO. Now what is ISRO? It is a research organization where people aim to work under a great scientist. Okay, and it is situated in Bangalore. Now see, ISRO का full form is Indian Space Research Organization विच इज़ सिचुएटेड इन बैंगलोर. ओके, यहाँ पर अगर आप देखोगे कि जो भी साइंटिस्ट थे, बड़े से बड़े साइंटिस्ट जिन्होंने अच्छा अच्छा इन्वेंशन किया हुआ है, दे हैव वर्क डियर एंड यंग स्टूडेंट्स हैव अ क्रेज ऑफ वर्किंग विद धिम हु आर वेरी मच इंटरेस्टेड इन दिस रिसर्च फील्ड. दे जस्ट हैव वन एम ऑफ वर्किंग इन ISRO. ओके, नाउ सी, दिस इंस्टीट्यूट दिस वॉज स्टेबलिस्ड इन 1969 with the aim of developing technology for making and launching of artificial satellites. तो ISRO में क्या develop होता है, artificial satellites. Okay, now till date ISRO has successfully launched a number of satellites and ISRO's program is foremost among the successful programs undertaken by the independent India. तो इंडिया में जब स्पेस रिसर्च की बात आती है, सैटेलाइट्स की बात आती है, तो ISRO is on the top. Okay, and India's progress in space science has played a big role in national and social development.
ठीक है. नाउ इंडिया इज़ वेरी मच फोकस्ड ऑन दिस सोशल, ऑन द सोशल एंड दिस ऑन स्पेस साइंस. ओके, सो जितने भी स्टडी होती है सैटेलाइट्स के ऊपर एंड स्पेस के ऊपर, इट ऑल टेक्स प्लेस इन दिस इसरो इंस्टीट्यूट इटसेल्फ. ठीक है. नाउ नेक्स्ट इज द इनसैट एंड जीसैट सीरीज ऑफ सैटेलाइट सपोर्ट्स आर टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क, टेलीविजन ब्रॉडकास्टिंग एंड मेट्रोलॉजिकल सर्विसेज. ठीक है. तो ये जो हम टेली कम्युनिकेशन, हम सबसे बात कर पा रहे हैं, टीवी देख पा रहे हैं, देन मेट्रोलॉजिकल सर्विसेज यूज़ कर पा रहे हैं, इट इज़ बिकॉज ऑफ दिस टू टाइप ऑफ सैटेलाइट्स विच आर यूज इन द स्पेस. वन इज़ इनसैट एंड द सेकेंड वन इज़ जीसैट. ओके, रिमेंबर दिस, इट इज़ बिकॉज ऑफ देम दैट टेलीस्कोप, टेलीविजन एंड इंटरनेट सर्विसेज आर अवेलेबल एवरीवेयर इन द कंट्री एंड यू कैन कम्युनिकेट विद एनी वन सिचुएटेड इन एनी कॉर्नर ऑफ द कंट्री. दिस इज़ बिकॉज ऑफ दिस सैटेलाइट्स इनसैट एंड जीसैट. ओके, एड्यूसैट सैटेलाइट इन दिस सीरीज इज़ यूज एक्सक्लूसिवली फॉर एजुकेशनल पर्पज. तो एजुकेशन के लिए भी एक सैटेलाइट इज़ देयर विच इज़ एड्यूसैट. ओके, द IRS सैटेलाइट सीरीज इज़ यूज फॉर मॉनिटरिंग एंड मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज एज वेल एज डिज़ास्टर मैनेजमेंट. ओके, यू माइट हैव सीन, अगर कोई भी डिज़ास्टर आने वाला होता है तो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट पहले, एक दिन पहले ही आपको बता देती है, दे स्टार्ट सेविंग पीपल फ्रॉम देयर, राइट? तो दे स्टार्ट गिविंग यू क्ल्यूज कि नेक्स्ट डे दिस कैन हैपन, हैवी रेनफॉल कैन हैपन, हाई टाइड्स में अकर, फ्लड्स में अकर, राइट? इट इज़ बिकॉज ऑफ दिस IRS सैटेलाइट विच इज़ देयर इन द स्पेस. ओके, तो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का यही काम है, 24/7 दे जस्ट observe this satellite and they try to make predictions out of this satellite. Okay, now astronaut, you might be aware of the term astronaut, right? See, in 2015 Indian Space Research Organization ISRO ka full form bhi keep in mind, it can be asked. तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन दे लॉन्च एन आर्टिफिशियल सैटेलाइट कॉल्ड एज एस्ट्रोनॉट इन स्पेस. तो एस्ट्रोनॉट वॉज द आर्टिफिशियल सैटेलाइट विच वॉज लॉन्च इन द स्पेस बाय इसरो एंड दिस सैटेलाइट हैज़ अल्ट्रा वॉयलेट एंड एक्सरे टेलीस्कोप्स एंड डिटेक्टर्स. ठीक है, एक्सरे एंड अल्ट्रा वॉयलेट रेज के टेलीस्कोप एंड डिटेक्टर्स थे इस एस्ट्रोनॉट के अंदर. बिकॉज एंड वाइट इज कॉल्ड एज आर्टिफिशियल बिकॉज इट हैज़ बीन मेड, राइट? इट इज़ एन आर्टिफिशियल टेलीस्कोप. Now most of the parts used in the satellites are made in India itself. Can you imagine such a huge achievement for India, right? And it is a unique system which is having different kinds of telescope on a single satellite. Ek hi satellite ke andar do type ke telescopes hai, right? Ultraviolet and X-ray telescope. So it is a unique system. And Indian scientists they are studying various aspects of the universe using the data which are obtained with this telescope. तो ये जो telescope आपको जो भी data देता है scientist का, scientists they just have a keen research on this and they try to figure out all the observations which are made using this astronaut. Okay? So this is how the astronaut looks like, telescope which is having both X-ray and ultraviolet UV rays inside it. ठीक है. So I hope you are clear with this lesson, observing space and telescope. It was an interesting lesson and it was also knowledgeable to study this lesson. So I hope you are clear with the concepts and how the space are studied and which department plays a role in observing the telescope, right? So thank you everyone. We are done with the lesson.